करते हैं आपको 24 घंटे की तरह मौसमी सूरत-हाल के हवाले से आगाह करते हैं। आपको बता दें कि प्री मानसून सिस्टम जो है वो मुल्क के बलाई इलाकों में मौजूद है। तो 24 घंटे के दरमियान उसकी क्या सूरत-हाल रहेगी यानी 3 जून बरोज़ बुध की क्या सूरत-हाल रहने वाली है। आपको बता दें कि 3 जून जो है ना, ये पंजाब और जनूबी पंजाब के लिए जो है ये बारिश का सिस्टम बनकर आएगा। तो आपको बता दें कि दोपहर तक सिस्टम जो होगा इस्लामाबाद, पिंडी, चकवाल, जिला कंग के इलाके जो हैं इन इलाकों को मुतासर करता हुआ आगे गुजरेगा। सूबा फैसलाबाद, लाहौर, शकरनगर के इलाके इसकी ज़द में आएँगे। उसके बाद केपी के मुख्तलिफ इलाका जात हैं, बड़े इलाके हैं यानी कि एबटाबाद वगैरह है, मंगूरा है, चारसद्दा के इलाके हैं। ये तमाम इलाके जो हैं और ज़ोब की साइड जो है इसकी लपेट में आएँगे। तेज़ हवाएँ साथ में चल सकती हैं और उसके साथ-साथ आपको बता दें कि दोपहर से शाम तक जो है सिस्टम जो होगा ये आगे मूव करता हुआ साहिवाल, जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाके जो हैं बूरेवाला, बिहाड़ी, मुल्तान, खानेवाल, शिदाबाद के इलाके जो हैं, हासिलपुर वगैरह, पाकपतन वगैरह के इलाके जो हैं इनको अपनी लपेट में लेगा। लिया बकर के इलाके हैं, डेर इस्माइल खान के इलाके हैं और इसके साथ-साथ पंजगूर के इलाके हैं। ये तमाम इलाके इसकी लपेट में आएँगे। साथ में रहीम यार खां, जामपुर, राजनपुर के इलाके जो हैं इसकी लपेट में आएँगे। यहाँ पर तेज़ आंधी तूफ़ान चल सकता है और साथ में जो है ज़ालाबारी का इम्कान है, बारिश का अलर्ट है। तो सिस्टम जो है ये शिद्दत पकड़ेगा, रात गए तक जो है ये सिस्टम जो होगा ना ये राजनपुर, रहीम यार खान के इलाकों को, खानपुर के इलाकों को, रुझान के इलाकों को अपनी लपेट में लेगा और उसके साथ-साथ जो है ये सिंध के कुछ इलाकों को उसकी लपेट में ले सकता है। तो इस तरह से जनूबी पंजाब, वस्ती पंजाब और ख़ास तौर पर जो बिल्कुल जनूबी पंजाब के इलाके राजनपुर साइड है ना रहीम यार खान वाले, ये आइंदा 24 घंटे के लिए तैयार रहें। तो ये मौसमी सूरत-हाल है जी। मज़ीद अपडेट आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। लेकिन बता दें कि जनूबी पंजाब वाले और वस्ती पंजाब वाले आइंदा 24 घंटे के लिए तेज़ आंधी तूफ़ान चलने का इसमें ज़्यादा इम्कान होगा। मिट्टी के झक्कड़ चल सकते हैं, यानी कि शदीद तेज़ हवाएँ चलने का इम्कान होगा, तो जिससे आम के बागात और मुख्तलिफ तैयार फसलें के मुतासर का खदशा होगा। सोलर प्लेटों का आप इंतज़ाम कर लें क्योंकि ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा अहम है। इसके हवाले से इसके बाद आपको एक और वीडियो देने जा रहे हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा अहम है, वो हीट वेव के हवाले से है। तो इस हवाले से आपको अपडेट करते हैं। शुक्रिया।